तो फाइनली मेरे ये क्यूट से झुमके आ गए हैं जो मैंने 7 दिन पहले ऑर्डर किए थे और अब आ रहे हैं। और ये मुझे ओनली 122 के मिले हैं, पर ये ओनली है क्या? मुझे थोड़े महंगे लग रहे थे, थोड़े सस्ते मिल जाते तो अच्छा होता ना। अब देख के पता चलेगा कि भाई ये 122 लायक है या नहीं है ना? वैसे देखने में तो मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं। तुम भी बताओ तुम्हें कैसे लग रहे हैं ये देखने में? यार अच्छे तो है, पर 100 रुपये से थोड़े कम कर देते तो अच्छा होता ना, पर देखने में अच्छे हैं।